सीन कुछ यूँ है कि अब आगे, क्योंकि एक तो यार ये जो मैंने टर्की बर्ड रखा है ना, ये भी बोलते ही रहता है। खैर, सीन कुछ यूँ है कि आगे क्योंकि मुंजी का सीज़न स्टार्ट होना है, तो उससे पहले हमने अपने बब्बर शेर को निकाला 375 मैसी को, ताकि हम उसकी ऑयल चेंज कर लें और उसका थोड़ी बहुत मेंटेनेंस थी तो वो कर ली जाए। क्योंकि जहाँ पे गियर लीवर होता है वहाँ से भी लीकेज होती थी, और इसका राइट साइड का जो पीछे वाला टायर है उसके जो बूट हैं वो भी लीक करते थे, और लीकेज जो है वो बहुत बुरी लगती है। सो हम लेके चले गए इसको ननकाना सिटी में। ननकाना सिटी में इंटर होने के साथ ही बिल्कुल मून खां पंप के साथ ही जो है वो वर्कशॉप है ट्रैक्टरों की, तो वहाँ पे हम जाते हैं और जाके इसकी जो है वो इसका काम स्टार्ट करवा देते हैं। सबसे पहले इसका जो बड़ा वाला पीछे वाला टायर है वो व्हील खुलता है। व्हील खोलने के साथ साथ एक बंदा जो है इसके जो गियर लीवर है उसका वो टापा खोल के, ताकि इसके बेसिकली जो जैन होते हैं वो लीकेज कर रहे थे, वो चेंज करने थे, और एक ये साइड वाले व्हील का बूट चेंज होना था। इसके साथ साथ जो गियर थे हमने उसके भी बूट चेंज करवा दिए, क्योंकि प्रेशर होता है और प्रेशर की वजह से फिर ये जहाँ पे जो गियर लीवर है उधर से भी इसका ऑयल लीकेज होती थी। तो ये मेंटेनेंस होने के साथ साथ इसका जो हाइड्रोलिक जिससे हम हल्ले वगैरह उठाते हैं उसका थोड़ा सा इशू था, उसको सही करवाना था। उसकी किट चेंज करवा दी। वो ऑटोमेटिकली जो थी वो हाइड्रोलिक, मुझे लगता था कि शायद हाइड्रोलिक पंप का इसका मसला है, लेकिन वो नहीं था। किट चेंज हुई। ये वाला प्रॉपरली इसका टापे का जो जैन था ये चेंज हुआ। इसके फ़िल्टर जो डीज़ल फ़िल्टर हैं वो चेंज करवाए। इसके साथ साथ इसके फ्रंट जो व्हील थे उसके कप जो थे वो नहीं लगते थे, तो उसकी हबें चेंज करवाने का माइंड था। तो मैंने कहा कि क्यों ना मिल्लत से इसकी ओरिजिनल हबें लेके आए। लेकिन बाज़ार से जो हब मिल रही थी 4200 की सेट, मतलब कि 2 हबें मिल रही थी। तो जब मिल्लत विज़िट किया तो माशाल्लाह से ये 4500 की सिर्फ एक हब विदाउट सील एंड सो डिसाइड ये हुआ कि वहाँ से खरादिए से सस्ते में काम करवा लिया जाए, चेंज नहीं करते क्योंकि कोई मेन फॉल्ट नहीं था। उसके बाद मोबाइल लिया वाइट हॉर्स का 2050 पावर जो होती है वो लिया। इसका डीजल फ़िल्टर लिया, काम मुकम्मल करवा के ओवरऑल इसके ऊपर कोई 30,000 के करीब आज हमने लगाया। गाड़ी को माशाल्लाह से फ़िट करवाया, तो अभी वापस घर की जानिब, ताकि इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जो अब मुंजी की फ़सल है ये पुरसुकून तरीके से हमारी इसमें बिजाई हो जाएगी। इंशाल्लाह आगे के व्लॉग में फिर मुलाकात होती है किसी और व्लॉग के अंदर, और आपको अपडेट करते रहेंगे। चैनल और पेज को लाइक और सब्सक्राइब कर लें।